Hi, I am Sayed Rashid, physics teacher and lecturer in this organization. You are watching our YouTube channel Ahle Bait High School and Junior College. Welcome to my video to all students as well as viewers. Today we will going to learn about like class 8th physics chemistry chapter number 8, and the name of the chapter is combustion fuels and flames. So I will going to explain the lesson meaning like combustion, what is combustion, and fuels. Already you know what is fuels, the material which can support the burning. That means materials which are supported burning is nothing but fuel, and flame is nothing but there will be a fire. Fire has a particular shape. That shape of fire is nothing but flame. So let us begin. We use different kind of materials as fuel for various purposes at home. You might have observed or heard about how people used to burn wood, coal, cakes of cow dung, kerosene, etc. for cooking food at home. Blacksmith in village also use them for heating metal. Both in urban and rural areas, nowadays LPG is used as fuel for cooking the food. We use the light from the burning candle or kerosene lamp when there is no supply of electricity. You might have also observed burning of a candle or coal. What difference do you notice in the burning processes? So ऑल द स्टूडेंट व्यूवर्स, देखिए हम आज के तारीख में वी यूज डिफरेंट काइंड ऑफ मटेरियल, यानी डिफरेंट काइंड ऑफ मटेरियल्स हम यूज़ करते एज ए फ्यूल पर्पस, यानी कि फ्यूल पर्पस के लिए. जैसा कि आप सुनते रहते, यानी कि कोई भी चीज़ अगर हमको फ्यूल के जैसा यूज़ करना है तो हम कोल का यूज़ करेंगे और वुड का यूज़ करेंगे, साथ ही साथ केक ऑफ काउ डंग्स. अपार्ट फ्रॉम दिस वी आर यूजिंग लाइक केरोसिन, एंड इन सम ऑफ द विलेजेस देर विल बी अ ब्लैक स्मिथ यूज for to burn metals. That means they are using blacksmith to burn metal. This kind of thing usually you are using. Nowadays what we are doing for as in rural as well as in urban, okay, areas, nowadays we are using LPG for cooking purposes, okay. This, and apart from this, one more thing I'd like to say, that what is the difference between like burning of candle and burning of coal. If we burn like candle, okay, and we are burning coal, so what difference do you notice? This many things we will going to learn in this session. ठीक है students and all viewers, जैसा आप जानते हैं मैं सैयद राशिद हूँ. ठीक है, आज हमारा 8th क्लास का हम 8वां सबक शुरू करें, जिसका नाम है कम्बशन फ्यूल एंड फ्लेम. इसके स्टार्टिंग में जो था आपको थोड़ा सा मैं इंग्लिश में रीड कर लिया था और इंग्लिश में भी मैं समझा दिया था. देखिए हम अलग अलग तरीके के मटेरियल यानी के चीज़ों का इस्तेमाल करते घर में जलाने के लिए या फिर कहीं और बर्निंग पर्पस के लिए. वो क्या क्या है देखिए, हम लकड़ी का इस्तेमाल करेंगे, वुड, कोल, कोयले का इस्तेमाल करेंगे. ये आपको गाय का जो गोबर रहता है उसको सुखा के डंक यानी गोल गोल शेप का बना दिया जाता है, उसको कुछ इस तरीके का शेप का बनाते हैं, उसको काउ डंक कहते हैं. उसका यूज़ करते केरोसिन और ब्लैक स्मिथ और एक यानी कि बर्न करते सो यानी कि फ्यूल रहता उसका इस्तेमाल करते. तो ये हमारे जलाने के लिए कौन सी भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं. नेक्स्ट है रूरल और अर्बन एरिया में एलपीजी फॉर कुकिंग पर्पसेस. आज की तारीख में यानी कि जहाँ पे भी, चाहे वो देहात का एरिया हो या फिर शहर का एरिया हो, एलपीजी का इस्तेमाल हो रहा कौन से भी पकवान के लिए. अब नेक्स्ट और एक सवाल ये है कि जो मोमबत्ती रहती, कैंडल और कोल, दोनों भी बंद होता तो वो उनके फ्लेम, उसमें डिफरेंस क्या दिखता. Why does candle gives flame when it is heat or burn, but why does coal burn without emitting flame? यानी कि यहाँ पर देखिए आप, जैसा candle को हम जलाएंगे आज fire आती है अपने को, यानी कि flame आता, whereas जब कोयले को जलाएंगे maximum वो red color का होगा, यानी कि उन्हें कोई आँच यानी कि flame नहीं देता. तो इससे एक सवाल उठता, do all fuels produce same amount of heat? यानी कि इससे हमको एक चीज़ समझ में आती कि कैंडल रहो या कोल रहो, क्या सेम अमाउंट की हीट प्रोड्यूस करता क्या उन्हें. व्हाट डू वी नीड टू बर्न अ मटेरियल, अगर कोई चीज़ को हमको जलाना है क्या चाहिए. हैव यू एवर ट्राई बर्निंग अ पीस ऑफ पेपर और वुड और कोल, अ स्मॉल रॉक और पेबल, डू ऑल ऑफ देम बर्न. लेट अस डू एन एक्टिविटी टू नो विच ऑफ द मटेरियल बर्न एंड विच डज नॉट. यानी कि कभी आपने पेपर को या फिर आप लकड़ी को या कोयले को या फिर यानी कि छोटे से स्टोन को जला के देखा कि कौन सा जलता कौन सा नहीं जलता है. तो इसके लिए हम एक एक्टिविटी कर लेंगे, ठीक है, जिसको हम एक्टिविटी नंबर 1 के नाम से जानते हैं.
जैसा आप बोर्ड पे हेडिंग देख सकते हैं, एक्टिविटी नंबर वन, ओके, डू ऑल मटेरियल्स बर्न, यानी कि क्या तमाम जो मटेरियल्स है वो बर्न होंगे क्या. यू नीड टू पेयर ऑफ टोंग सम मेटल और क्ले डिक्स एंड अ कैंडल और अ स्प्रिट लैम्प. ये एक्टिविटी करने के लिए आपको क्या चाहिए, ये तो आपका मेन एम हो गया, ठीक है. अपैरेटस, यानी कि इसमें हमको चीज़ों की क्या ज़रूरत है वो भी मैं लिख देता हूँ. इसके लिए आपको चाहिए एक आपको क्ले, ठीक है, क्ले डिस्क चाहिए, यानी कि मट्टी की एक डिस्क के जैसा रहता वो चाहिए. और पेयर ऑफ टोंग यानी कि चुमटा चाहिए आपको, और एक एक आपको चाहिए लाइक लैम्प, स्प्लिट लैम्प, SPRITLAMP लैम्प चाहिए. ये तीन चीज़ें तो आपको मेन मटेरियल रिक्वायर्ड हो गए हैं. नेक्स्ट हम डालेंगे किसके साथ हम करते हैं, यानी कि और हम क्या क्या लेंगे इसमें. एक तो पेपर लेंगे, फिर एक लेंगे हम वुड लेंगे, यानी जो चीज़ हम कर रहे हैं, कोल लेंगे, और हम ले सकते हैं स्मॉल रॉक, यानी कि छोटा सा पत्थर कह सकते हैं आप. साथ ही साथ आप ले लीजिए लाइक मेटल का टुकड़ा, स्मॉल मेटल, ठीक है, यानी कि एक छोटा सा टुकड़ा, एक्सेट्रा, एंड ऑफ दी थिंकिंग कैपेसिटी. तो ये सारे चीज़ें आप ले लेंगे, ठीक है. ये तो हो गया एम अपैरेटस. प्रोसीजर, प्रोसीजर में हम क्या करेंगे, यूजिंग टोन पिक अप अ स्मॉल पीस ऑफ पेपर एंड ब्रिंग इट क्लोज टू द लाइट स्प्लिट एंड कीप इट ऑन द फ्रेम. तो अब आप क्या करते हैं, इसके बाद आपको प्रोसीजर लिखना है, ठीक है, PROCEDURE. प्रोसीजर में क्या करेंगे आप, एक छोटा सा पहले चुमटा, टोंग बोल तो इस तरीके का एक चुमटा रहता है, कभी मैं बताऊंगा, इससे पेपर पकड़ के ले जाके कैंडल के सामने लगाएंगे, ठीक है, और आपका ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड करेंगे कि वो बर्न हुआ या नहीं हुआ, क्या उसके साथ हुआ, ठीक है. सेम ये एक्सपेरिमेंट को कैरी आउट विथ वुड, कोल, स्मॉल रॉक, स्मॉल मेटल, एक्सेट्रा, ठीक है. यू कैन ऑल्सो ट्राई लाइक बर्निंग लिक्विड, टेक 2 ml ऑफ वाटर इन अ स्मॉल प्लेट, ब्रिंग लाइटेड स्टिक नियर टू द वाटर इन दी प्लेट. जैसा कि अगर आप एक छोटे से पेपर के प्लेट में पानी डाल के, पानी यानी लिक्विड को भी आप जलाने की कोशिश कर सकते हैं, मगर ये एक्सपेरिमेंट के टाइम पे ध्यान रहे ऑल द स्टूडेंट एंड व्यूवर्स, हम यहाँ पे ठहरे हुए हैं तो फ्लेम कम से कम इतनी दूर रहना, सिर्फ ऐसा हम जलाना, ऐसा नहीं है कि आज हमारे कुछ लग जाए. हाँ, आई नो दैट क्वान्टिटी ऑफ दी फ्लेम इज कैंडल की बहुत छोटी आँच रहती, लेकिन हमको प्रिवेंशन ज़रूरी है, प्रिकॉशंस हमको लेना पड़ेगा ये एक्सपेरिमेंट करते समय, करते वक्त. नाउ अभी देखिए, मैं आपके स्क्रीन पे एक टेबल लगा रहा हूँ, ठीक है, ये टेबल का नाम है टेबल वन. इसमें आप देख सकते एक सीरियल नंबर है, नेम ऑफ दी मटेरियल बर्न है, हाउ डस इट्स बर्न, बर्न कैसा हो रहा है, इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया. जैसा आप देख सकते एक बर्निंग इमीडिएटली है, एक बर्निंग स्लो है, डज नॉट बर्न, यानी कि एक तो बर्न ही नहीं हो सकता. तो यहाँ पे कुछ सैम्पल्स आपको दिया, मैग्नीशियम रिबिन है, पेबल्स है, पेट्रोल है, अम्मा पेट्रोल ज़रा देख समझ के स्टूडेंट एंड ऑल द व्यूवर्स, पेट्रोल थोड़ा डेंजर रहता. साथ ही साथ आपको अलग अलग चीज़ें यानी कि और कॉलम में आप फिल कर सकते जो मैं अभी बोर्ड पे लिखाया था, वुड, कोल, उस तरीके का, ठीक है. होप यू ने आपने टेबल देख लिया है, आप थोड़ा ये टेबल कॉपी कर लीजिए, ठीक है. नाउ लुक एट मी, अब मेरे को देखो, बहुत देख लिए टेबल. वॉट डू यू ऑब्जर्व इन योर अटेम्प्ट ऑफ बर्निंग वाटर, इज देयर एनी डिफरेंस इन फ्लेम ऑफ लाइटेड स्टिक, वॉट हैपन टू दी लाइटेड स्टिक वेन इट्स ब्रॉड क्लोजर टू दी वाटर इन दी प्लेट. यानी कि अब आप बोल सकते कि पानी के बारे में आपका क्या ख्याल है, वाटर के बारे में, क्या ये जला इसमें, यानी कि अगर आपको और एक एक तरीके से पानी को जलाना है, यानी कि पानी आप रख लीजिए थोड़ा सा 2 ml पानी रख के उसके करीब आँच ले जाके रखिए, तो क्या होता है, ऑब्वियसली आँच फ्लेम बुझ जाएगा, ठीक है. क्यों बुझ रहा है ये एक अलग टॉपिक है, ठीक है, यानी कि वो फ्लेम ऑफ हो जाएगा कम्प्लीटली. तो अब आप जो एक्सपेरिमेंट बता रहा था मैं आपको, दो इमेजेस आपको डाल रहा हूँ, एक लड़की है जिन्होंने अलग अलग मटेरियल्स को बर्न कर रहे थे, पेपर, वुड, कोल, स्मॉल रॉक, स्मॉल मेटल, एक्सेट्रा, और एक लड़का है, बॉय है, जिन्होंने पानी के करीब जो है इंस्टेंट स्टिक या अगरबत्ती या फिर काड़ी की डब्बी, काड़ी माच यानी कि सिलगे की काड़ी लेके गए. तो ये एक विजुअलाइजेशन है आपको अच्छा समझने आने के लिए, आपके स्क्रीन पर रखता हूँ कुछ सेकेंड्स के लिए, देख लीजिए. होप दिस विजुअलाइजेशन हेल्प्स यू हाउ दिस एक्टिविटी इज डूइंग. एक्टिविटी किस तरीके से किया जाता है ये विजुअलाइजेशन से आपको समझने आ गया होगा.
अब आप ज़रूरी नहीं है कि आप इतने ही चीज़ें ले, आप चाहे तो और जो मैं रेड मार्कर से अभी लिखा देता हूँ एक सेकंड प्रोसीजर रफ करके, इसमें और चीज़ें ऐड हो सकते हैं वापस, ठीक है। मैग्नीशियम रिबिन ऐड हो सकती, ठीक है। और यहाँ पे आपको लिक्विड्स की बात की जाए तो वाटर ऐड होता, और पेट्रोल, पेट्रोल के टाइम पे थोड़ा ध्यान से आज भयानक पकड़ लेती देख समझ के, ठीक है। उसके साथ नेक्स्ट और कुछ हम कर सकते, लाइक कोकोनट ऑयल ले सकते, कोकोनट ऑयल के बाद हम हमारा कुकिंग ऑयल ले सकते, ठीक है। और आपको समझो मस्टर्ड ऑयल, अब्बा सर पूरा सर में से दर्द कर दे रहे हैं, कितने की चीज़ें लिखा दे रहे हैं। तो देखिए ऑल द स्टूडेंट एंड व्यूवर्स एक्सेट्रा, मैं वैसे तो यहाँ पे लिखा दिया था लेकिन रीडर में कुछ और चीज़ें आपको बताए गए थे तो उसी के लिए मैं लिखा रहा हूँ, तो कन्फ्यूज़ नको होइए। अभी यहाँ पे हम फिर से एक्सेट्रा लिख देंगे एंड ऑफ द थिंकिंग कैपेसिटी। मगर कुछ चीज़ें इसमें ऐसे है जिसको आपको एक्सपेरिमेंट कैरी आउट करने के लिए बहुत प्रिकॉशन मेंटेन करना, जो हाईली कंबसिंग रहते हैं उसमें से ये जो ऑयल्स यहाँ से लेके जो आपको बताया जा रहा, पेट्रोल, कोकोनट ऑयल, कुकिंग ऑयल, यहाँ पे ऑयल लिखना भूल गया शायद मैं, ठीक है, कुकिंग ऑयल है, मस्टर्ड ऑयल, केरोसिन, ये बहुत ख़तरनाक रहते, इसको बहुत टीचर के सर्वेलेंस यानी टीचर के गार्डियंस के अंदर आपको कैरी आउट करना है इस टाइप का एक्सपेरिमेंट। चलिए, वॉट कैन यू कंक्लूड दैट सम मटेरियल बेंड एंड अदर डज नॉट, इन अबव एक्टिविटी यू ऑब्जर्व दैट वेन मेटल बर्न्स इन एयर हीट एंड लाइट आर प्रोड्यूस। अब देखिए यहाँ पे मेन कंक्लूजन क्या रहता मालूम हमको, कुछ मटेरियल्स जलते कुछ नहीं जलते, सिंपल बात है। यहाँ पे नहीं जलने वालों की अगर बात करेंगे तो इसमें से कुछ मटेरियल्स जो बिल्कुल ही नहीं जलेंगे तो इसमें से एक रॉक हो सकता और एक मेटल हो सकता, ये जलेंगे नहीं, मगर इसमें कुछ और कंडीशंस हो सकता, यानी ये डायरेक्ट जलाने के बाद मेल्ट होना शुरू होते, पिघलना शुरू होते, तो ये यानी कि क्या। और नेक्स्ट चीज़ कंबशन हुआ तो क्या होता, कंबशन से हम आपको दो चीज़ें होती, ठीक है। नाउ द टाइम टू नो द मीनिंग ऑफ कंबशन, कंबशन कहते किसी को है, तो कंबशन किसको कहते, एनीथिंग विच बर्न्स इन द प्रेजेंस ऑफ एयर। मैं यहाँ पे थोड़ा लिख देता हूँ, देखिए अपना ए एन वाई एन ई टी एच आई एन जी थिंग विच बर्न्स, ओके, और विच कैन बर्न इन द प्रेजेंस ऑफ एयर। तो कंबशन कहते किसे है, कौन सी भी चीज़ जल रही है उसको कंबशन कहते हैं, ओके। वॉट इज़ द बेनिफिट ऑफ कंबशन, यानी कंबशन से फ़ायदा क्या है अपने को, इज देर एनी बेनिफिट। देखिए कंबशन के दो मेन पर्पसेस है, एक हमारे हीट जनरेट होती है कंबशन से और एक एक लाइट। कभी एग्जाम में पूछ सकता है आपको वॉट आर द बेनिफिट्स ऑफ कंबशन या फिर वॉट कंबशन गिव्स या वॉट कंबशन रिजल्ट, तो आप बोलना कंबशन प्रोड्यूस हीट एंड लाइट, हीट और लाइट दो चीज़ें प्रोड्यूस करता। तो कंबशन कहते किसे है इसके बारे में हम थोड़ा सा और थीरी पार्ट है हमारे पास रीड कर लेंगे, और रीड करते समय मैं आपके स्क्रीन पे लगाता हूँ, कुछ सेकंड्स का है ये थ्योरी पार्ट, लिसन केयरफुली एंड लुक एट द स्क्रीन। अ केमिकल प्रोसेस इन विच अ मटेरियल रिएक्ट विथ ऑक्सीजन प्रेजेंट इन द एयर टू जनरेट हीट इज कॉल्ड कंबशन। द मटेरियल विच बर्न व्हेन ब्रॉट नियर टू द फ्लेम आर कंबस्टेबल मटेरियल, सम ऑफ देम कैन ऑल्सो बी यूज एज फ्यूल। द मटेरियल विच डू नॉट बर्न आर कॉल्ड नॉन कंबस्टेबल मटेरियल। तो जैसा कि आपके स्क्रीन पे थ्री पार्ट नज़र आ रहा था, यहाँ पे वही बताया जा रहा है मेन दो चीज़, यानी कि आपको एक तो कंबशन किसे कहते हैं वो आपको मेन बताया जा रहा, ठीक है। कंबशन के साथ दो चीज़ें रहते, एक आपको कंबस्टेबल मटेरियल रहता है COMBUSTIBLE कंबस्टेबल रहता, और एक नॉन कंबस्टेबल मेटल रहता। तो ये दोनों में फ़र्क क्या है, जो मटेरियल आज के करीब लेके जाते जलना शुरू हो जाता वो कंबस्टेबल मटेरियल है, वेरस जो मटेरियल जलना नहीं जलता आज के करीब लेके जाने पे वो नॉन कंबस्टेबल है। यहाँ पे एग्जांपल की अगर बात की जाए तो कंबस्टेबल मटेरियल यूजुअली पेपर होता, वुड होता, कोल होता, और मैग्नीशियम रिबन है, पेट्रोल है, कोकोनट है, ये सारे चीज़ें कंबस्टेबल में आते। अगर नॉन कंबस्टेबल मटेरियल की बात करेंगे, स्मॉल रॉक है, स्मॉल मेटल, ये रॉक और मेटल को कंबशन करने के लिए बहुत हाई टेम्परेचर की ज़रूरत रहती, और कुछ चीज़ें कंबशन करने पे फ्लेम नहीं देते और ना ही हीट देते हैं, वो डायरेक्ट मेल्ट हो जाते, यानी ना उससे हीट रिलीज होगी ना ही आपको लाइट रिलीज होगी। हाँ एक बात ये है कि जब वो हाई टेम्परेचर पर रहेंगे तो उनके थोड़े कलर्स वगैरह चेंज होंगे और हीट तो रिलीज़ होती, मतलब वो एक एक्सेप्शनल केस रहता है, ठीक है ना।
तो अब एक सवाल उठ रहा, विच ऑफ दी मटेरियल इन द अबव एक्टिविटी आर कम्बस्ट, जो मैं अभी आपको बताया था कि ये एक्टिविटी हम करें इसमें कम्बस्टेबल क्या है, नॉन कम्बस्टेबल क्या है बोल रहा। अब और एक एक सवाल ये है कि कुछ मटेरियल बर्न हो जाएंगे और कुछ मटेरियल्स बर्न नहीं होते, क्या रीज़न है इसका, दैट इज़ वॉट इज़ द रीज़न बिहाइंड दिस, वाई सम मटेरियल्स विच डज नॉट बर्न एट नॉर्मल टेम्परेचर बर्न एट हाइयर टेम्परेचर। जैसा कि मैं भी आपको बता रहा था कि पेपर जो होता है वुड जल्दी से जल जाएगा, वुड थोड़ी देर के बाद जलेगा, वेरस अगर हम मेटल की बात करेंगे तो बहुत हाई टेम्परेचर पे जाने पे जलता, तो इसकी वजह क्या है, रीज़न उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ओके, वॉट इज़ द नीड फॉर द प्रोसेस ऑफ कम्बशन, कम्बशन के लिए कंडीशन क्या है। एक तो हम आपको समझने आ गया कि कम्बशन के लिए एयर के अंदर जो ऑक्सीजन प्रेजेंट रहता है यूजुअली O-X-Y-G-E-N, उसकी वजह से उन्हें जलता। नेक्स्ट और क्या क्या चीज़ें उसको ज़रूरत है, वी नो दैट वी नीड अ मैचस्टिक और अ लाइटर टू बर्न अ मटेरियल, हाउ विल यू प्रूव दैट एयर इज़ नीडेड टू बर्न अ मटेरियल, कैन वी बर्न अ मटेरियल इन द एबसेंस ऑफ एयर, यानी कि आप कैसा साबित कर सकते हैं कि उसको एयर की ज़रूरत है किसी चीज़ को बर्न करने के लिए। और साथ ही साथ एक सवाल यहाँ पे अराइज हो रहा कि क्या हम किसी चीज़ को विदाउट एयर यानी कि एबसेंस ऑफ एयर में कम्बस्ट कर सकते हैं, यानी कि जला सकते हैं क्या। सो ऑल द स्टूडेंट एंड व्यूअर्स, वी विल गोइंग टू डू वन मोर एक्टिविटी, एक एक्टिविटी टू करेंगे हम, इसकी हेडिंग में यहाँ डाल दे रहा हूँ, ठीक है, TESTING, टेस्टिंग द नेसेसिटी, देखिए टेस्टिंग द नेसेसिटी ऑफ एयर फॉर बर्निंग, यानी बर्न करने के लिए एयर की नेसेसिटी क्या है। तो यहाँ पे क्योंकि हेडिंग डले हुआ था, स्क्रीन लेके आएंगे, एक स्क्रीन आ जाओ जल्दी, गैप से आ जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ गई कम्स। सो स्टूडेंट एंड ऑल द व्यूअर्स, डोंट थिंक दैट राशिद सर इज एक्सप्लेनिंग टू मच इन हिंदी एंड हिंदी, इफ़ यू आर रियली कम्फर्टेबल इन लाइक इंग्लिश लैंग्वेज मीन्स यू कैन ब्रॉस रीडर वंस, इन रीडर वी हैव इंग्लिश लैंग्वेज विथ अस। सो एज ऑफ नाउ लुक एट द इमेज विच इज़ डिस्प्ले ऑन योर स्क्रीन, जो आपकी स्क्रीन पे इमेज दिख रही, देखिए यहाँ पे हेडिंग है टेस्टिंग द नेसेसिटी ऑफ एयर फॉर बर्निंग, यहाँ पे आपको एक इमेज दिखाई जा रही जिसका नाम है फिगर 4, यानी फिगर 4 के नाम से दिखाया जा रहा, या लेट इट बी फिगर हटा दो, खाली एक इमेज है। जैसा कि इमेज में आपको दो यानी कि इमेजेस दिख रहे हैं, अगेन एक में आपको जो ग्लास रहती है बिल्कुल कवर कर दे रहे हैं, कैंडल को पहले बंद कर रही, फर्स्ट केस में कैंडल अच्छे से बंद हो रही यानी एयर में एयर सप्लाई रह रही थी, तो सेकेंड केस में ग्लास से उसको क्लोज कर दे रहे हैं कैंडल को, तो वो क्या हो जा रही, बुझ जा रही, यानी कि फ्लेम उसका ऑफ हो जा रहा। तो इससे हम साबित कर दे हो जाता कि एयर कम्बशन के लिए ज़रूरी है। नाउ आई एम रिमूविंग दिस पिक्चर, हट जाओ हट जाओ हट जाओ, रिमूव रिमूव रिमूव। तो अब आपको अगर क्वेश्चन पूछा टेस्ट द नेसेसिटी ऑफ एयर फॉर बर्निंग, सो मैं पहले एम लिख लेंगे हम, ठीक है, एम में हम क्या लिखेंगे, टू टेस्टिंग द नेसेसिटी ऑफ एयर फॉर बर्निंग, मटेरियल रिक्वायर्ड लिखेंगे अपन, मटेरियल रिक्वायर्ड में माचिस स्टिक कैंडल ग्लास, तीन चीज़ों की ज़रूरत है। प्रोसीजर, प्रोसीजर में क्या लिखेंगे, टेक अ कैंडल एंड फ्लेम इट विद द हेल्प ऑफ माचिस स्टिक, यानी कि एक कैंडल ले लीजिए और आपको क्या करना है, फ्लेम कर देना है माचिस स्टिक की हेल्प से। सेकेंड पॉइंट लिखेंगे प्रोसीजर का, नाउ कीप दी कैंडल फॉर फ्यू सेकेंड्स इन एयर और फ्यू मिनट्स, थोड़ी मिनटा एयर में रख दीजिए। तो थर्ड पॉइंट में लिखेंगे हम कैंडल बर्न्स कंटिन्यूअसली, कैंडल क्या हो रही, बर्न हो रही कंटिन्यूअसली। फोर्थ पॉइंट में लिखेंगे नाउ क्लोज दी कैंडल विद द हेल्प ऑफ ग्लास, ग्लास की मदद से आपको कवर कर दीजिए या फिर क्लोज कर दीजिए, कवर कर दीजिए, फोर्थ पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट में आफ्टर फ्यू सेकेंड कैंडल फ्लेम्स ऑफ, यानी कि कैंडल का जो फ्लेम्स है वो ऑफ हो जाता, रीजन एयर सप्लाई इज क्लोज्ड, यानी जो एयर सप्लाई थी उसकी क्लोज थी। तो आप ऑब्जर्वेशन में लिखेंगे, ऑब्जर्वेशन साइड हेडिंग बना के लिखेंगे, वी ऑब्जर्व दैट कैंडल कैन फ्लेम कंटिन्यूसली इन एयर, वेर एज इफ एयर सप्लाई इज क्लोज कैंडल के नॉट बर्न, फ्रॉम दिस वी कैन प्रूव दैट एयर इज नेसेसरी फॉर द प्रोसेस ऑफ कम्बशन और फॉर बर्निंग बोल के लिख दे सकते। छोटी एक्टिविटी है, आ रहा समझने, ओन से बना के लिखिए, ठीक है। एम लिख लिया था आपने, अपैरेटर में तीन चीज़ें ओनली, माचिस्टिक ग्लास एंड कैंडल, और प्रोसीजर और ऑब्जर्वेशन जिस तरीके से मैंने बोला है उस तरीके से आपको लिख लेना है। सो फॉर टुडे सेशन आई एम गोइंग टू स्टॉप हियर ओनली, वी विल गोइंग टू कंटिन्यू वन मोर सेशन। अब आने वाले सेशन में हम क्या करेंगे, अब तो खाली एयर ज़रूरी है या नहीं है प्रूफ करें हम, नेक्स्ट सेक्शन में एयर के अंदर जो एक गैस रहती है ऑक्सीजन, सिर्फ उसी से कम्बशन होता, अगर एयर के तमाम गैसेस अगर आप रिमूव करके सिर्फ ऑक्सीजन को भी सप्लाई करें ना, कम्बशन पे कुछ भी इंपैक्ट नहीं होता, यानी कम्बशन कंटिन्यू रहता,
तो अब नेक्स्ट सेशन में हम प्रूफ करने वाले हैं कि ऑक्सीजन जो है आपको कंपलसरी है कंबर्शन के लिए। तो नेक्स्ट सेशन का जो आंसर है बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये आंसर भी बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, एक्टिविटी नंबर वन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले नोट्स बनाइए, एड लेसन लिखिए, कंबर्शन फ्यूल्स एंड फ्लेम। लिखने के बाद आप लिख सकते एक्टिविटी वन एम डू ऑल मटेरियल्स बर्न, अपैरेटर्स में आप इतने सारे चीज़ें लिख लीजिए। फिर उसके बाद आप जो है प्रोसीजर थोड़ा बहुत अपने ओन से लिख लीजिए, उसके बाद ऑब्जर्वेशन और रिजल्ट लिख लेते। फिर उसके बाद मैं आपको एक इमेज लगाया था जिसमें कंबर्शन, कंबस्टिंग मटेरियल, नॉन कंबस्टिंग मटेरियल के बारे में लिखे हुए थे कुछ, एक छोटा पैराग्राफ के जैसा। वो पैराग्राफ कम्प्लीटली कॉपी कर लीजिए। वो कम्प्लीट कॉपी करने के बाद फिर नेक्स्ट हेडिंग लगाइए एक्टिविटी नंबर टू एम, ओके, टू टेस्टिंग द नेसेसिटी ऑफ एयर फॉर बर्निंग। ये लिख के जो मैं प्रोसीजर आपको बोला था वो कॉपी कर लीजिए। तो आज की तारीख में आपके बुक में तीन चीज़ें लिखे हुए रहना, एक्टिविटी नंबर वन और ये जो कंबस्शन का जो मैं पैराग्राफ आपके स्क्रीन पे लगाया था वो, साथ ही साथ ये, और इसमें इसमें डायग्राम्स है देखिए, ठीक है। इसमें एक टेबल वन बोल के लगाया था, वो टेबल वन भी लिखना अपना, और जो डायग्रामा लगाया था मैं वो डायग्राम्स भी आपको ड्रॉ करना है। इसमें आपको एक्टिविटी नंबर टू में यहाँ पे खाली दो डायग्राम्स लगाया था वो ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। इफ़ यू हैव एनी डाउट स्टिल यू कैन आस्क मी व्हाइल वी आर ऑन ऑनलाइन क्लास। सो दैट्स ऑल अबाउट अवर टुडेज सेशन ऑफ लाइक एट्थ क्लास, एट्थ चैप्टर कंबशन फ्यूल एंड फ्लेम। वी विल गोइंग टू कंटिन्यू सेम चैप्टर इन आवर नेक्स्ट सेशंस, ओके। टिल देन टेक केयर, मेंटेन नोट्स, हैव ए ग्रेट टाइम। I am Sayyed Rashid, physics teacher and lecturer in this organization. You are watching our YouTube channel name as Ahle Bayt High School and Junior College. Thank you.